चारों भाई मसाई मारा के जंगल में उछल कूद मचाते और बड़ों को तंग किया करते थे। इस परिवार के पास मसाई मारा का एक बहुत बड़ा इलाका था, इसलिए इन्हें रोज आसानी से शिकार मिल जाता था और इतनी कम उम्र से ही ये चारों भी शिकार को बड़े ध्यान से देखा करते थे, खास करके हंटर, जो खेल खेल में ही शिकार की चाल को समझने लगा था। बचपन से ही सिखयों इनकी अगुवाई करता था, क्योंकि वो उनमें सबसे बड़ा था। स्कारफेस और बाकी के भाई खुशी खुशी उसकी बात मानते भी थे। साल 2011 तक ये 3 साल के हो गए थे और इनका शरीर भी काफी भारी हो चुका था और थोड़ा शिकार भी करना आ गया था। अब तक स्कारफेस और बाकी भाइयों का जीवन काफी आसान था। हर दिन भरपेट खाना मिल जाता था, क्योंकि स्कारफेस और उसके भाइयों ने तो ये बात बचपन से देखी थी, इसीलिए उनके लिए ये आसान था।